हेलो गाइस, तो आप लोग का फिर से स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। और आज मैं आप लोगों को ये बताना चाहती हूँ कि आज जैसे मैंने पिछली बार रांची का ब्लॉग दिया था, तो मैं फिर दोबारा रांची का ही ब्लॉग देने वाली हूँ, क्योंकि आज हम फिर से घूमने जा रहे हैं। बट जहाँ गए थे उससे पूरा अपोजिट। तो आप लोग वेट कीजिए हमारे वहाँ तक जाने का, और वहाँ से लेके अभी से लेके वहाँ तक का मैं आप लोग को वीडियो बना के दिखाने वाली हूँ। सो हेलो फ्रेंड्स, फिर से मैं आ गई हूँ और हम निकल चुके हैं, आधे रास्ते में हैं। और हम कहाँ घूमने जा रहे हैं आपको बताते हैं। आज हम जा रहे हैं हनुमानजी घूमने, जहाँ जू होता है, एक से एक एनिमल्स देखने को मिलते हैं। तो आज हम वहीं जा रहे हैं घूमने के लिए। और हम कौन कौन जा रहे हैं आपको दिखाते हैं। ये मेरा भाई है, दीदी बेटी सुना हाय करो। वहाँ दीदी बैठी हुई है जो कार चला रहे हैं हर बार की तरह। आप लोग भी सोचते होंगे ना, तो आप लोग भी आ रहे हो घूमने हनुमान जी? आओ गाइस आओ, बहुत मज़ा आता है। मैं आप लोग एक बात बताना चाहती हूँ जिसका मुझे बहुत दुख है यार, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। वो बात ये है कि जैसे आपको सबको पता है कि कुछ टाइम पहले छठ था, और खासकर बिहारियों का तो बहुत महापर्व होता है। तो हम भी बिहारी हैं, ऐसा कोई नहीं। तो बिहारी हमारे घर में तो छठ हो रहा था, तो मैंने पता है शुरू से जो नहाए खा का जो नियम होता है ना, वहाँ से लेके एंडिंग तक का मैंने वीडियो बनाया था छठ का। बट अफसोस कि मैं अपलोड नहीं कर पाई, और मतलब कर रही थी यार, पर अपलोड हुआ ही नहीं। बाबा डांट में चला जा रहा था। बहुत कोशिश की, अपलोड पता नहीं क्या हो गया था फ़ोन में। और जिनसे मैं अपने फ़ोन चेक करवाती हूँ वो थे ही नहीं, कहीं गए हुए थे, कि शायद मैं ही शायद कहीं और थी। तो इसके कारण मैं अपलोड नहीं कर पाई गाइस। मुझे बहुत बुरा लगा इस बात के लिए। अब मुझे बहुत बुरा लगा, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है ना कि अभी तक मैंने जितनी भी वीडियोस बनाई है ना, ब्लॉग बना के यूट्यूब पे डाले हैं, उन सब ब्लॉग से यार बेटर ब्लॉग था यार। बहुत अच्छा लग रहा था, बहुत अच्छा बना था, पर पोस्ट नहीं हो पाया। वो तो मैं अभी भी कर दूँ, लेकिन यार छठ का फेस्टिवल वो निकल चुका है, तो पोस्ट करने का कोई मायने नहीं रखता है यार। बहुत बुरा लगा। खैर छोड़ो, हटाओ ये सब, क्या कर सकते हैं, दिन तो निकल गया। नेक्स्ट टाइम मैं पक्का आप लोग को ब्लॉग बना के दूँगी। तो और सब बताओ आप। तो चलो ठीक है, मैं आप लोग को वहाँ जाके मिलती हूँ जहाँ हम हनुमान जी जा रहे हैं, और आप लोग को वहाँ का सब दिखाऊंगी। लेट्स गो एंड चलते हैं वहीं पे, मिलते हैं फिर दोबारा। सॉरी फ्रेंड्स, मैंने तो सोचा था कि मैं वहीं जाकर डायरेक्ट अब वीडियो बनाऊंगी, आगे बढ़ाऊंगी बट ब्लॉग, लेकिन यहाँ टोल टैक्स के पास जीजू के फ्रेंड मिल गए, सो वो मिलने के लिए चले गए उनसे। अभी हम टोल टैक्स के पास है, तो अभी शायद हनुमानजी पहुँचने में 10 से 15 मिनट और है। और क्या बताऊँ आप लोग को, तबीयत सही नहीं है, और बहुत टाइम से मैंने ब्लॉग डाला नहीं है, तो सोचा कि चलो आज डाल देती हूँ। तो आप लोग भी इंजॉय करो और मैं भी इंजॉय करूँगी। सो हनुमानजी में मिलते हैं, बाय। हेलो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं हनुमानजी, और आप लोग देख सकते हैं वो हम अंदर एंट्री करने के लिए टिकट लेने वाले हैं। सो आप लोग को अंदर जाके हम बाय। तो हम लोग हनुमानजी के अंदर आ चुके हैं, और आप लोग को रांची प्रियंका दी रांची ब्लॉग कर रही है, तो हम लोगों ने उन्हें बुला लिया है, देख सकते हैं आप लोग, वो भी आई है। और अभी हम एनिमल्स देखने जाएंगे, एक से एक, जो आप लोग को भी दिखाऊंगी मैं, और इनसे बनाऊंगी। आप लोग भी कभी आओ घूमने यार, हमारी बहुत मज़ा आता है। जंगल ही जंगल, ओ माय गॉड, बैक से दिखाते हैं, देख सकते हो आप लोग।
आया था ना। हाँ यस। तो आप लोग भी बताओ गाइस, इधर आओ इधर आओ, आप लोगों को कैसा फील हो रहा है इस जंगल में शूट रहा है उठ सूट के आने के लिए? अच्छा लग रहा है, अच्छा लग रहा है। अभी तो बहुत लेट से पहुंचे हैं, पता नहीं आप लोग देख सकते हैं इन सब में से मैं ही थोड़ी अच्छी दिख रही हूँ। काहे कि तुम फुर्सत तैयार हो गया ही है, हम लोग नहीं आए हैं फुर्सत तैयार। मैं मजाक कर रही थी यार, इन लोग की थोड़ी स्थिति अभी खराब है, इसके लिए घर से टूट के आ गई। मजाक कर रही गाइस। फाइनली एक जगह एनिमल के पास आ चुके हैं। बुट्टू तो मैं आप लोगों को एनिमल्स दिखाने वाली हूँ। देख सकते हो आप लोगों में एक टाइगर है। देखिए अब हो गया कैट, देखिए भाई वहाँ पर है, ये सब जा रही है आगे आगे। और आ रहे हैं तो फाइनली मैं आप लोगों को बहुत बड़ा टाइगर दिखाने वाली हूँ। यार यहाँ पे नेटवर्क नहीं पकड़ रहा है, मैं रील्स नहीं बना पा रही हूँ, बहुत बुरा लग रहा है। चलो मैं आप लोगों को टाइगर दिखाती हूँ यार। चलो मैं आप लोगों को दिखाती हूँ एनिमल। देखो घूम रहा है, देखो घूम रहा है ना, देखिए नहीं दिखेगा, लोगों को मैं इधर से दिखाती हूँ। दिख रहा सु, ये देखिए, वो देखो से देखो देखिए सुना यार, पास जाओ तो रोंगटे खड़े हो जाए। तो आप लोग देख रहे हो ना, देखो दहाड़ तो बहुत है। अगर आपके पास ये एनिमल पास आए तो आपको कैसा लगेगा? जान बनता है यार। पापा देखेंगे, देखो आप लोग। तो चलो नहीं खाएगा वो। मैं रील्स बनाने की कोशिश करती हूँ, आप लोग को आगे जाऊँगी तो दिखाएंगे। और दीदी लोग तो यहीं पे है। तो हम घूम ही रहे हैं, रील्स बना रहे, फिर घूम रहे, ब्लॉग बना रहे। तो आप लोग को दिखाती हूँ मैं। यार कहाँ गया? वो देखो आप लोग देख सकते हैं यार, वो एनिमल बहुत दूर में, इधर आने का नाम है, अभी पास में था, अभी उधर चला गया। मज़ा नहीं आएगा यार दूर से देखने में। आजा आजा, आ रहा है, देखिए आ रहा है, फिर वापस चला गया। मैं तो देख ही रही हूँ पर आप लोगों को दिखा नहीं पा रही हूँ। सो चलो आगे चलते हैं। आप लोग को एक और चीज दिखाने वाली हूँ, चीता बिल्ली। तुझे अक्ल है? तू क्या बोल रही है? नहीं, चीता बाघ जो भी सुना होगा, लेकिन इस बार मैं चीता बिल्ली दिखाने वाली हूँ आप लोग को। इसकी साउंड कैसी होती है? लोग देख सकते हो यार, पता है सब धुंधला दिख रहा है। चित्ती बिल्ली यार, चीता बिल्ली बहुत अच्छी लगती है। तो अब हम जाते हैं दीदी के पास। यहाँ भी आप लोग देख सकते हैं, देखिए वहाँ बैठी हुई है। बनाना दीदी लोग रील बनाने में लगी हुई है और मैं ब्लॉग। सो आप लोगों को कैसा फील हो रहा है बहन सब? बहुत गंदा फील हो रहा है, क्योंकि अभी जाना पड़ेगा। आप लोगों को कैसा फील हो रहा है? ए बाप, बहुत गंदा फील हो रहा है, अभी रुक जाना। तो हम आ गए दूसरी जगह और आप लोग देख सकते हैं सबसे मस्त है ना, आप लोग देख सकते हो यार। सो हम तो घूम ही रहे हैं।
चलो आगे और दिखाऊंगी। बाय। तो हम निकल के आ रहे हैं। आप लोग को मजा आ रहा है? जा रहे हैं। मजा आ रहा है? मजा आ रहा है? आपको मजा आ रहा है मैडम? तुमको मजा आ रहा है? तो आप लोग देख सकते हैं ये हैंड है, इसमें बैठ सकते हैं यार, बहुत अजीब लग रहा है। तो चलो आप लोग को मैं एक चीज दिखाती हूँ। घास का एलिफेंट यार, देखो मस्त है ना? बाबू इसको देखना। बहुत अच्छा क्या लगता है यार। बस घूमो, ब्लॉग बनाओ, वीडियो बनाओ, रील्स बनाओ, मेरा तो बस यही है और कुछ काम है नहीं। तो अब मैं जा रही हूँ फोटो क्लिक करवाने, फिर मिलते हूँ, ठीक है? 2 मिनट पे। बाय। तो हम निकल के आ रहे हैं। आप लोग को मजा आ रहा है? जा रहे हैं। मजा आ रहा है? मजा आ रहा है? आपको मजा आ रहा है मैडम? तुमको मजा आ रहा है? तो आप लोग देख सकते हैं ये हैंड है, इसमें बैठ सकते हैं यार, बहुत अजीब लग रहा है। तो चलो आप लोग को मैं एक चीज दिखाती हूँ। घास का एलिफेंट यार, देखो मस्त है ना? बाबू इसको देखना। बहुत अच्छा क्या लगता है यार। बस घूमो, ब्लॉग बनाओ, वीडियो बनाओ, रील्स बनाओ, मेरा तो बस यही है और कुछ काम है नहीं। तो अब मैं जा रही हूँ फोटो क्लिक करवाने, फिर मिलते हूँ, ठीक है? 2 मिनट पे। बाय। शेर बाबू अब नहीं दहाड़े। फ्रेंड्स हम निकल रहे हैं और पता किसकी वजह से निकल रहे हैं? अभी हम घूमते बट इनके वजह से हमें पूरा घूमे भी नहीं और जाना पड़ रहा है। हमें जाना पड़ रहा है। ये बहुत गंदी औरत है, आज के बाद इसको कभी लेके नहीं आएंगे। बारिश नहीं है, लेडीज है। कभी भी करार करके आएंगे। देखो मेरा टिकट लग रहा है, पैसा हमारा 80 रुपए का टिकट लगा के घूमने नहीं दी। और साली 80 रुपये तेरा रिटर्न कर देंगे हम। महीनवार घूमे नहीं यार। देखिए आप लोग पूरा नहीं घूमे यार, बहुत कुछ देखने को था इसमें। हम रिटर्न वापस जा रहे हैं, अभी निकल जहाँ से एंट्री होती है वहाँ से निकलने वाले हैं। और क्या बताऊँ आप लोग को, मज़ा नहीं आया, बहुत बकवास लगा। फ्रेंड्स हम निकल रहे हैं और पता किसकी वजह से निकल रहे हैं? अभी हम घूमते बट इनके वजह से हमें पूरा घूमे भी नहीं और जाना पड़ रहा है। हमें जाना पड़ रहा है। ये बहुत गंदी औरत है, आज के बाद इसको कभी लेके नहीं आएंगे। बारिश नहीं है, लेडीज है। कभी भी करार करके आएंगे। देखो मेरा टिकट लग रहा है, पैसा हमारा 80 रुपए का टिकट लगा के घूमने नहीं दी। और साली 80 रुपये तेरा रिटर्न कर देंगे हम। महीनवार घूमे नहीं यार। देखिए आप लोग पूरा नहीं घूमे यार, बहुत कुछ देखने को था इसमें। हम रिटर्न वापस जा रहे हैं, अभी जहाँ से एंट्री होती है वहाँ से निकलने वाले हैं। और क्या बताऊँ आप लोग को, मज़ा नहीं आया, बहुत बकवास लगा। ये लोग रील्स बनाने में लगी हुई है, मेरा बिल्कुल मन नहीं लगा। सो अब यहाँ से निकलने के बाद आप लोग को बताते हैं कि क्या करना है नहीं करना है। उसके बाद जाके खा के सोचिए। ये फालतू बेइज्जती कर रही है, मेरा बेइज्जती नहीं कर रही है, खुद का बेइज्जती कर रही है, ठीक है? हम बेइज्जती नहीं, खुद बेइज्जती होना चाहती है। अब मैं कभी बेइज्जती होने वाला काम कर सकती हूँ लगता है आप लोग को? बिल्कुल भी नहीं। सो ये चुड़ैले जो है मेरे साथ में, चुड़ैला है मेरे साथ
साथ में, और मजाक कर रही थी यार, मजाक कर रही थी। ये चुड़ैल नहीं मेरी बहनें हैं, तुम्हें चुड़ाने के लिए ऐसा किया मैंने। तो चलो अब निकलते हैं, निकल के आप लोग को और आगे दिखाते हैं। टाटा। ये लोग रील्स बनाने में लगी हुई है, मेरा तो बिल्कुल मन नहीं लगा। सो अब यहाँ से निकलने के बाद आप लोग को बताते हैं कि क्या करना है नहीं करना है। उसके बाद जाके खा के सोचिए। ये फालतू बेइज्जती कर रही है, मेरा बेइज्जती नहीं कर रही है, खुद का बेइज्जती कर रही है। ठीक है, हम बेइज्जती नहीं, खुद बेइज्जती होना चाहती है। अब मैं कभी बेइज्जती होने वाला काम कर सकती हूँ लगता है आप लोग को? बिल्कुल भी नहीं। चल आलू चिप वहाँ। सो ये चुड़ैलें जो है मेरे साथ में, चुड़ैलें है मेरे साथ में, और मजाक कर रही थी यार, मजाक कर रही थी। ये चुड़ैल नहीं मेरी बहनें हैं, तुम्हें चुड़ाने के लिए ऐसा किया मैंने। तो चलो अब निकलते हैं, निकल के आप लोग को और आगे दिखाते हैं। टाटा। फाइनली इस गेट से निकल चुके हैं और आए चिड़ियाघर के बाहर, और बहुत भूख लगी है गाइस, पहले तो कुछ खाऊंगी। और निकल चुके, अब शायद कहीं जाने का मन नहीं है, आज बहुत बकवास दिन गया है, अच्छा नहीं मन ही नहीं जाएगा घूमने में। सो अब हम जा रहे घर, गाड़ी में तो भी नहीं बैठेंगे, चीज़ों पे आए नहीं, वो पता नहीं किसी काम से कहीं गए हुए हैं, और दीदी लोग वहाँ हैं, आगे जा ही रही है बस। तो हम निकल गए हैं मांझी से, हमारा घूमना ख़त्म हो गया। और मैं बता दूँ सबसे इम्पोर्टेंट बात, आज मुझे आज बिल्कुल भी मज़ा नहीं आया, बहुत फालतू लगा। तो आप लोगों को कैसी लगी ब्लॉग, आप लोग ये बताना कमेंट में प्लीज़। मेरा मन नहीं लगा लेकिन फिर भी मैंने ब्लॉग बनाई। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब गाइस प्लीज़। बाय। रेस्टोरेंट में आ गए हैं, बहुत गाइस खाने की जा रही हूँ, बहुत भूख लगी है। तो आज का ये ब्लॉग खत्म होता है, और आप लोग प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर दिया। बहुत बुरा लगता है जब आप लोग लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं करते।